दोस्तों, सर्दियों का मौसम आ गया है और ऐसे में आपको कई तरीके की समस्याएं हो जाती हैं। उन समस्याओं में सर्दी, जुकाम, बुखार और सर दर्द जैसे परेशानियों से आप रूबरू होते हैं। इस मौसम में ये कोई गंभीर समस्या तो नहीं है, लेकिन फिर भी अगर इसका सही समय रहते इलाज नहीं किया गया तो गंभीर समस्या का ये रूप ले सकती है। कुछ लोग इनके उपचार के रूप में दवाओं का सेवन शुरू कर देते हैं, जबकि इन समस्याओं को आप कुछ आसान घरेलू उपायों के द्वारा भी कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं वो कौन से दो घरेलू उपाय हैं और वो कौन सी चीज है जो सर्दियों के मौसम में आपके घर में होनी चाहिए। इनमें पहला नाम आता है मिश्री का। या मिश्री है तो खाना खाने के बाद आप सौंफ के साथ इसका सेवन करें। मिश्री का सेवन सौंफ के साथ करने से कई तरह के सेहत लाभ होते हैं। इससे बलगम दूर होता है, खांसी से राहत मिलती है, गला दर्द में भी मिश्री बहुत लाभकारी होती है। दिन में 2 बार इसका सेवन करें। वहीं सौंफ के बारे में बात करते हैं तो आपको बता दें कि ठंड लगने पर सबसे पहले पाचन क्रिया पर असर पड़ता है। खाना खाने के थोड़ी देर बाद आप सौंफ का सेवन करें। इससे पेट संबंधी परेशानियां दूर हो जाती हैं। सौंफ एसिडिटी और बदहजमी दूर करने में बहुत फायदेमंद होता है। क्यूरियन हेल्थ टेक से अंकुर अस्थाना की रिपोर्ट।